नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे एक आयुर्वेदिक औषधि बबूला रिस्ट के बारे में। यदि इसके घटक द्रव्य के बारे में बात करें तो इसमें बबूल की छाल, धाई के फूल, पीपल, लौंग, कंकोल, दालचीनी, तेजपत्र, इलायची, नागकेसर और काली मिर्च है। यह एक खांसी की प्रसिद्ध दवाई है। खांसी के अलावा इसका हम प्रयोग कर सकते हैं दमे में। इसके अलावा जहां आपके फेफड़ों में बलगम जमा हो गया हो, ये दवाई जमे हुए बलगम को पिघला करके बाहर निकालती है। श्वास नली को साफ करती है। अगर खांसी में खून आ रहा है तो ये दवाई उसको भी रोकती है। अब इसका हमें प्रयोग किस प्रकार करना है? इसका प्रयोग हमको करना है कि हमको 10 ml बबूला रिस्ट की दवा लेनी है और साथ में 10 ml पानी लेना है। यह हमको सुबह शाम खाना खाने के बाद पीनी है। यदि खांसी काफ़ी उग्र है, मरीज जोर जोर की खांस रहा है और बलगम उसका बाहर नहीं निकल पा रहा है, बलगम को बाहर निकालने के लिए वह उसके छाती तक में दर्द हो गया है और वो इतना खांस रहा है, तब इसका प्रयोग हमें किस प्रकार करना है? तब हमको इस दवाई के 10 ml बबूला रिस्ट में 10 ml हमको द्राक्षा रिस्ट मिला लेना है। दोनों को मिक्स कर लेना है और 20 ml उसमें पानी मिला लेना है और सुबह शाम हमको भोजन के बाद लेनी है। इस दवाई के साथ में हमें प्रयोग करना है सीतोपलादी चूर्ण। सीतोपलादी चूर्ण का 1 चम्मच शहद के साथ सुबह शाम हमको ये लेनी है और साथ में एक दवा और लेनी है, वो है वासा अवले। इसका भी 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम लेनी है। ये दवा खांसी, दमे और जमे हुए कफ के लिए बेहद उपयोगी है। अब यदि आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।